बरसात के मौसम में फूलों के पौधे के बारे में बात हो रही हो और ब्रह्म कमल को भूल जाए, ये हो ही नहीं सकता। यकीन मानिए, इस पौधे को लगाने के बाद इसके दीवाने हो जाएंगे। मैंने इसको एक पत्ते से ग्रो किया था और कब ये इतना बड़ा हो गया मुझे पता ही नहीं चला। मैं अपने पौधे को ऐसे देख रही हूँ मानो जैसे जन्मों से मैं इसका इंतज़ार कर रही थी कि ये कब खिलेंगे। शाम तक का इंतज़ार भी मुझे मानो कई घंटों का सफ़र जैसा लग रहा था। ये फूल अंधेरे होते ही खिलना स्टार्ट करते हैं और सुबह होने से पहले ही मुरझा जाती हैं। इतना सुंदर फूल लेकिन कम टाइम के लिए खिलता है। तो बस बालकनी में अच्छी लाइट का इंतज़ाम करके वेट कर रही थी कि ये सारे कब खिलेंगे। और जब एक साथ खिल गए, क्या बताऊं क्या नज़ारा था। और वो